आइए आज की तमाम बड़ी खबरों पर एक नज़र। देवसर जियावन थाना क्षेत्र रेत का अवैध उत्खनन धुआंधार चल रहा है। बता दें कि एक तरफ प्रदेश के मुख्यमंत्री के निर्देश हाल में रेत का अवैध उत्खनन बंद होना चाहिए, लेकिन सिंगरौली जिले के देवसर जियावन थाना क्षेत्र में शनिवार में अवैध रेत का उत्खनन धुआंधार चल रहा है। तो ये दृश्य जो देख रहे हैं ये कहीं और देखने को नहीं मिलेगी। बेखौफ नदी में नदी का सीना छलनी करते हुए बेखौफ चला रहे हैं रेत अवैध उत्खनन। किसी भी प्रशासन का डर नहीं, न ही रेत माफियों को किसी प्रशासनिक आमला का भय। आप देख सकते हैं इसमें धड़ल्ले से जिस तरह से ट्रैक्टर लगे हुए हैं रेत उत्खनन में, यह कहीं और देखने को नहीं मिलेगा। यह देवसर जियावन क्षेत्र अंतर्गत का यह दृश्य है जो आप इस तरह से अवैध रेत उत्खनन देखने को मिल रहा है। कार्रवाई होगी या नहीं तो यह देखना होगा।